आज हम बना रहे हैं चटपटे पोहा की रेसिपी। पोहा बनाने के लिए सबसे पहले एक बड़ी कटोरी पोहा लेकर उनको अच्छे से साफ कर लेंगे। अब साफ हुए पोहा को एक भगोने में डालेंगे और इन्हें 2-3 बार अच्छे से धो लेंगे। पोहा बनाने के लिए ज़्यादा पतले पोहा नहीं लेने हैं। अब इन्हें पानी में से निकालकर एक छन्नी में रख लेंगे और पानी निचोड़ने देंगे। जब तक पोहे का पानी निचोड़ रहा है, एक आलू लेंगे, उसको अच्छे से धोकर छीलकर काट लेंगे। आलू को छोटा छोटा काटना है। आलू काटने के बाद एक भगोने में पानी लेंगे, उसमें आलू उबलने रख देंगे। आलू को अच्छे से उबाल लें। अच्छी तरह आलू उबलने के बाद एक छन्नी की मदद से आलू छान लेंगे। अब पोहा को एक डोंगे में डालकर उसमें 1 चम्मच चीनी और 1 चम्मच नमक डालकर अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब पोहे को एक तरफ रख देंगे। अब 2 कटे हुए प्याज और 2 कटे हुए टमाटर ले लेंगे। इनको बारीक बारीक काट लेना है और 2 नींबू लिए हैं। अब कढ़ाई में एक छोटा चमचा तेल लेंगे, इसको अच्छे से पका लेंगे। अब इसमें आधा चम्मच राई, 1/4 चम्मच हींग डालकर प्याज डालकर अच्छे से भून लेंगे। प्याज को हल्का गुलाबी होने तक भूनना है। अब इसमें आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच मिर्च पाउडर डालकर उबले हुए आलू डाल लेंगे। अब इनको थोड़ी देर तक चलाते रहना है। बारीक कटे हुए टमाटर डाल देंगे। अब इसको थोड़ी देर तक चला लेंगे। अब इसमें आधा चम्मच नमक डालकर चला लेंगे। याद रखें कि हमने पोहे में नमक डाल रखा है। अब पोहे डालेंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें 1-1.5 नींबू डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें भुनी हुई मूंगफली या फिर मूंगफली की नमकीन डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आपके गरम गरम पोहे बनकर तैयार है। आप इसे नाश्ते में कभी भी बना सकते हैं और ये बच्चों को बहुत ही पसंद आते हैं।